H110 मदरबोर्ड, i7 16 GB रैम, 256 ब्रांडेड SSD और RX 590 ग्राफिक कार्ड। ये सारी चीज़ें असेंबल तो कर लेते हैं, लेकिन मैं आपको बताता चलूँ, कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस कर दिया, मैंने पीसी रेडी करना शुरू कर दिया। मैंने कस्टमर को ग्राफिक कार्ड के फर मार्क और बेंच मार्क्स भी सेंड कर दिए। तो कस्टमर ने कहा कि ये पीसी मैंने नॉर्मल केस में नहीं बनवाना, मैंने गेमिंग केस के अंदर बनवाना है और बूस्ट लाइन केस इसके अंदर ये सारा पीसी शिफ्ट कर दें। फिर उसकी लुक बहुत ही बेहतरीन बन चुकी थी। बेंचमार्क सारे कर लिए हैं और अभी मुकम्मल फिर भी टेस्ट करेंगे और भाई जब कहेंगे हम डिलीवर कर देंगे। आज इंशाल्लाह डिलीवर हो जाएगा। तो आप रिव्यूज़ इनके कमेंट्स में लाजमी पढ़ लीजिएगा और अगर आपने भी पीसी बिल्ड करवाना हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं।